अरे बाप रे बाप, अंबानी ने बनवाई मुंबई इंडियन के लिए कीमती डाइनिंग टेबल जिसे देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दरअसल मुंबई इंडियन के टीमों को खाना खाते समय बहुत दिक्कत होता है और सभी प्लेयर अलग अलग जगह बैठकर खाना खाते थे। ये देख अंबानी जी को बहुत खराब लगता है। अंबानी जी चाहते थे कि सभी लोग एक साथ बैठकर एक ही टेबल में खाना खाएं। तभी अंबानी जी कुछ सोचने लगते हैं और 1 घंटा सोचने के बाद तुरंत चाइना चले जाते हैं और चाइना में एक सबसे बड़े लकड़ी कलाकार से मिलते हैं और कहते हैं, अरे कलाकार, मेरे मुंबई इंडियंस टीम के लिए एक ऐसा डाइनिंग टेबल बनाओ जो आज तक किसी ने ना बनाया हो और ना ही किसी में औकात हो उसे बनवाने की। चाहे जितना पैसा लगे मैं देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मुझे या मेरे टीमों को पसंद नहीं आया तो 1 रुपए भी नहीं दूंगा। ये सुन कलाकार पहली बार थोड़ा घबरा जाता है और 2 दिन तक सोचने के बाद बहुत लगन से डाइनिंग टेबल बनाने लगता है। इसकी कीमत और डिजाइन देखकर आप हैरान हो जाएंगे। तो एंड मिस मत करना यारों। उसे देखने से पहले एक बाप एक टाइम का रोटी नहीं खाएगा, लेकिन अपने परिवार का हमेशा टाइम से पेट भरता है। तो आज उस बाप के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना और हो सके तो ये प्यारा सा इमोजी कमेंट कर देना। लेकिन जिसे ये बात पर हंसी आई वो कृपया इस वीडियो से दूर हो जाए। तो दोस्तों, अंत में कलाकार 200 करोड़ का हैंडमेड डाइनिंग टेबल बनाकर सबको खुश कर देता है, जो कि लकड़ी चंदन की होती है।